हेलो किड्स। आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ डबल एफ एंड डबल एस। ठीक है, लुक एट दिस पिक्चर एंड रीड अलाउड द वर्ड्स। डबल एफ से साउंड निकलेगा फ। और डबल एस से क्या साउंड निकलेगा? स। क्या निकलेगा? स। तो फ वर्ड है, पहले इसको हम पढ़ेंगे। इनके लास्ट में ये लगेगा डबल एफ, तो फ का साउंड आएगा। ओ डबल एफ क्या बना? ओ फ। ऑफ क्या बन गया? ऑफ। ठीक है, ऐसे ही CLIFF क्या बना? क्लिफ। क्लिफ क्या बना? क्लिफ। यह है STIFF क्या बन गया साउंड? स्टिफ। स्टिफ। ठीक है ना। अब ये डबल एस का साउंड है, तो इसे बोलेंगे स। CLASS क्या बना? क्लास। क्लास लास्ट में स लगने से हो गया क्लास। ये है GLASS ग्लास क्या बना? ग्लास। जहाँ भी डबल एस का साउंड लगेगा सा का साउंड आवाज आएगी। ये है GRASS, तो क्या बना? ग्रास। ग्रास। ये है DRESS ड्रेस। ड्रेस। ये है HISS, तो क्या बन गया साउंड? हिस। हिस। सांप साउंड निकालता है ना, किसका निकालता है? हिश। पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।